आप जब सुबह में अपने कार को स्टार्ट करने जाते हो तो एक बहुत बड़ा आप गलती करते हो जो आपको पता ही नहीं होता, और वो मिस्टेक आपके टर्बो को और इंजन को दोनों को खा रहा होता है। हेलो गाइस, आ गया हूँ फिर से एक नई वीडियो के साथ में। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किसी भी इंजन में टर्बो चार्जर क्यों फेल होता है, इसके पीछे का क्या कारण है, क्या रीज़न है जो टर्बो चार्जर फेल हो जाता है। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो पूरा देखना है। एक एक चीज़ को मैं डिटेल से बताने वाला हूँ। तो मैं हूँ आपका दोस्त इंजीनियर नवाब और आप देख रहे हो कंप्लीट इंजीनियरिंग। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब किया, प्लीज़ कंप्लीट इंजीनियरिंग को सब्सक्राइब करो और लाइक करके हाइप करना मत भूलना। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलो एक एक करके डिस्कस करते हैं कि टर्बो फेल क्यों होता है। अगर आपको सैयारा और रील देकर फुर्सत मिल गया हो तो चलो कुछ काम की बातें भी करते हैं। देखो, टर्बो फेल होने में सबसे पहला रीज़न आता है लैक ऑफ सर्विस। अगर आप अपने इंजन का सर्विस टाइम पे नहीं करते हो, बहुत दिन तक इंजन ऑयल चेंज नहीं करते हो, तो बहुत दिन तक ऑयल चेंज नहीं करने से क्या होता है, ऑयल के अंदर कंटेमिनेशन आता है। ऑयल आपका गंदा हो जाता है, पुराना हो जाता है। उसके अंदर का जो विस्कोसिटी होता है, थर्मल स्टेबिलिटी होता है, उसका फ्लैश पॉइंट होता है, सब कुछ कम होने लगता है। जिसकी वजह से क्या होता है, वो प्रॉपर आपका जो इंजन का पार्ट्स है, जो मूविंग पार्ट्स है, उसको लुब्रिकेट नहीं करता है, जिसकी वजह से आपका जो टर्बो है वो खराब होने लगता है। और दूसरा, आप जब मार्केट में ऑयल खरीदने के लिए जाते हो तो आप पूछते हो भाई सस्ता वाला ऑयल कौन सा है। भाई सस्ता वाला ऑयल मत पूछो, ये पूछो कि अच्छा वाला ऑयल कौन सा है। एक ऑयल खरीदने में थोड़े बहुत पैसे का फर्क पड़ता है। अगर आप अच्छे क्वालिटी का ऑयल इस्तेमाल नहीं करते हो तो क्या होता है, ठंडी के मौसम में यही ऑयल स्लज बन जाता है, जो दही की तरह ये ऑयल बन जाता है, और आपका लुब्रिकेशन नहीं हो पाता है, और आपका टर्बो और इंजन दोनों जाने का खतरा है। और यही आपका डुप्लीकेट ऑयल जब टेम्परेचर बढ़ता है इंजन का, तो उस टाइम पे भी प्रॉपर लुब्रिकेशन नहीं करता, जिसकी वजह से भी ये टर्बो फेल होता है। तो ये सस्ता ऑयल आपको बहुत महंगा पड़ सकता है। तीसरा होता है आपका फॉरेन पार्टिकल। ये क्या होता है, देखो हवा में छोटे छोटे जो कण होते हैं ना, उसको हम लोग बोलते हैं फॉरेन पार्टिकल। तो वो टर्बो कैसे डैमेज करता है, देखो जब फिल्टर को बहुत दिन तक क्लीन नहीं करते हो तो क्या होता है, फिल्टर के जो छोटे छोटे डस्ट होते हैं वो आपका टर्बो के अंदर इंटर कर जाता है। आपको पता होना चाहिए जो टर्बो का स्पीड है वो 1 लाख से लेकर के 2.5 लाख आरपीएम तक होता है। तो उतने स्पीड पे छोटे छोटे कण इसके ऊपर स्ट्राइक करते हैं तो आपका ये जो ब्लेड है ये डैमेज हो जाता है। और दूसरा कंडीशन ये आता है कि जब बहुत दिन तक एयर फिल्टर चेंज नहीं करते हो तो उसके अंदर क्या होता है, आपका जो एयर फिल्टर है वो डैमेज होना शुरू करता है, जिसके अंदर छोटे छोटे होल्स हो जाते हैं। उसी होल्स के थ्रू क्या होता है, आपका जो छोटा छोटा पार्टिकल है वो पार करता है और वो जाकर के डायरेक्ट इस ब्लेड पे स्ट्राइक करता है। ये जो आपका हवा के साइड का जो ब्लेड होता है ना, वो एल्यूमिनियम ब्लेड होता है, जो बहुत ही लाइट होता है और बहुत जल्दी ये डैमेज भी हो जाता है। अगर ऐसे कंडीशन में आपका फिल्टर बहुत पुराना हो चुका हुआ तो प्लीज फिल्टर को चेंज करो ताकि आपका टर्बो डैमेज ना हो। तो जो शुरू के मैंने 3 बताए रीजन, चलो उसमें ऑनर की गलती है। अब आपको मैं बताता हूँ कि ऑपरेटर की गलती से कैसे ये टर्बो डैमेज होता है। तो चलो शुरू करते हैं ऑपरेटर के पहले मिस्टेक से। देखो जो डैशबोर्ड पे जहां पे इंजन आरपीएम का टेकोमीटर होता है, वहां पे देखना एंड में आपको इस तरह का येलो या फिर रेड आपको साइन मिलेगा। देखो यहाँ पे येलो है, जब स्पीड क्रॉस करूंगा तो रेड हो जाएगा। तो ये जो साइन होता है ये खतरा का साइन होता है। ये कंपनी ने इसलिए दिया होता है ताकि आपको पता चले कि भाई यह इस लिमिट तक आपको कंटिन्यूअसली इंजन को ऑपरेट नहीं करना है। क्योंकि जब इतने स्पीड पे आप इंजन को ऑपरेट करते हो तो क्या होता है, आपका टर्बो का स्पीड लिमिट से ज्यादा होता है। इसकी वजह से क्या होता है, आपका बहुत ज्यादा उसमें हीट जनरेशन होने लगता है और टर्बो प्रॉपर आपका लुब्रिकेट नहीं होता है। चलो मैं आपको करके दिखाता हूं अभी। तो चलो मैंने इंजन को स्टार्ट कर लिया है, अब मैं एक्सीलरेटर पेडल दबाता हूं तो आप देख पा रहे हो येलो लाइट अभी रेड हो चुका हुआ है। तो इस स्पीड पे आपको इंजन को कंटिन्यूअसली नहीं चलाना है। तो इस स्पीड पे जब इंजन को चलाओगे तो आपका टर्बो बहुत ही जल्दी खराब हो जाएगा। ऑपरेटर मिस्टेक नंबर 2, आप जब सुबह में अपने कार को स्टार्ट करने जाते हो तो एक बहुत बड़ा आप गलती करते हो जो आपको पता ही नहीं होता, और वो मिस्टेक आपके टर्बो को और इंजन को दोनों को खा रहा होता है। तो आप मिस्टेक क्या करते, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलो सबसे पहले क्या करते हैं, इसको स्टार्ट करते हैं। तो मैंने अभी इंजन को स्टार्ट कर लिया है। तो स्टार्ट करने के बाद आप क्या गलती करते हो, आपने क्या किया, ये फुट एक्सीलरेटर को फुल पे या फिर 70% पे या 60% पे आपने प्रेस किया। तो ये गलती कभी भी मत करना। कभी भी अगर अपने कार को या फिर कोई मशीन को स्टार्ट करते हो तो स्टार्ट करने के बाद थोड़ी देर के लिए आप आइडल आरपीएम, कम से कम 5 मिनट के लिए उसको आइडल आरपीएम पे छोड़ दो। उससे क्या होता है, जो आपका ऑयल है सब जगह अच्छे से पहुंच पाएगा। और दूसरा क्या होता है, जब ऑयल सही से आपका गर्म नहीं होता, थोड़ा सा ऑयल थोड़ा वार्म नहीं होता है, तो क्या होता है, आपका ऑयल सही से परफॉर्म नहीं करता, जिसकी वजह से आपका टर्बो और इंजन दोनों जाने का खतरा है। अगर सपोज कि आपके पास टाइम नहीं है, अगर आप कहीं पे जाना चाह रहे हो जल्दीबाजी में, तो एटलीस्ट इतना करो कि आप अपने इंजन को पूरा फुल एक्सीलरेट मत करो, एक नॉर्मल आरपीएम पे थोड़ी देर के लिए चलाओ। फिर जब थोड़ा इंजन आपका हीट होने लगता है, फिर आप जितनी स्पीड पे चलाना चाहो उतनी स्पीड पे आप इसको चला सकते हो। और अब बात करते हैं मैकेनिक भाई के मिस्टेक के ऊपर में। तो मैकेनिक भाई का
मिस्टेक नंबर 1। बात करते हैं छोटी मिस्टेक पर बड़ा नुकसान। देखो टर्बो के रिटर्न में इस तरह से आपको होल होता है और नीचे आपको गैस्केट लगा होता है। तो मैकेनिक भाई क्या गलती करते हैं, ये जो होल देख रहे हो ना, जो गैस्केट लगाते हैं तो कभी कभी क्या होता है, ये जो गैस्केट का जो होल होता है वो इस होल से छोटा होता है और इस तरह से देख पा रहे हो, इस तरह से गैस्केट को लगाया, देख पा रहे हो इसका होल कितना है, छोटा है, और इसका होल बड़ा है। तो इस तरह का छोटा होल का गैस्केट यहाँ पे लगाए थे, जिसकी वजह से क्या होता है भाई, जो आपका ऑयल है जो टर्बो से आ रहा है वो रिटर्न वो प्रेशर से नहीं आता, वो सिर्फ ग्रेविटी के थ्रू आता है। तो उस कंडीशन में अगर ये आपका होल छोटा होगा तो आपका ऑयल का रिटर्न नहीं होता, जिसके वजह से जो टर्बो है ना भाई वो सीज हो जाता है और उसका बुश खराब हो जाता है और शाफ्ट भी खराब हो जाता है। तो ये मिस्टेक कभी नहीं करना, कभी भी प्रॉपर गैस्केट का इस्तेमाल करो। जितना बड़ा कंपनी ने होल दिया है उसी साइज का गैस्केट भी आप इस्तेमाल करो। और दूसरा मैकेनिक के द्वारा मिस्टेक, जब कभी टर्बो खराब हो जाता है ना तो कभी कभी मैकेनिक सही से उसका इंस्पेक्शन नहीं करते कि भाई टर्बो खराब क्यों हुआ, और सीधा नया टर्बो इंस्टॉल करते हैं, फिर वो नया टर्बो फिर से खराब हो जाता है। तो कभी कभी क्या होता है, जो टर्बो का जो मेन लाइन होता है जो पंप के थ्रू आता है वो लाइन इस तरह का फ्लेक्सिबल होस का होता है। कभी कभी क्या होता है, जो होस देख रहे हो ना, ये होस क्या होता है, इस तरह से ये पिचक जाता है, जिसकी वजह से ऑयल का सप्लाई रुक जाता है और टर्बो खराब हो जाता है। ये तो ओपन स्पेस में, कभी कभी ये बहुत ही अंदर होता है, जिसकी वजह से सही से दिखाई नहीं देता और ऑयल का सप्लाई नहीं आता और टर्बो खराब हो जाता है। और आपने कभी देखा होगा कि टर्बो एकदम रेड हो जाता है, एकदम ग्लो करने लगता है, एकदम चमकने लगता है, वो क्यों होता है, उसमें भी एक मैकेनिक का बहुत बड़ा मिस्टेक होता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है, जो मैकेनिक भाई है कभी कभी जब इंजन को ओवरऑल करते हैं तो उसमें टाइमिंग रॉन्ग कर दे, जिसकी वजह से क्या होता है, सही से आपका जो डीजल है कंबशन चेंबर के अंदर में बर्न नहीं होता और वो डीजल वो फ्यूल इस एग्जॉस्ट में आकर के बर्न हो जाता है, जिसकी वजह से टर्बो का टेम्परेचर बहुत हाई हो जाता है और ये टर्बो आपका खराब हो जाता है। और मिस्टेक नंबर 4, लो इंजन आइडल आरपीएम। भाई इस प्रॉब्लम की वजह से मेरे वर्कशॉप में एक आया था लोडर, उसका उसने 3 दफ़ा टर्बो चेंज किया और प्रॉब्लम क्या था, लो आइडल आरपीएम, जिसकी वजह से क्या हो रहा था, जो इंजन का ऑयल प्रेशर है वो पूरा हो ही नहीं रहा था और बार बार टर्बो खराब हो रहा है, मैकेनिक टर्बो चेंज कर रहा है। तो भाई ये मिस्टेक कभी नहीं करना। इंजन का आइडल आरपीएम है 800 से लेकर के 1000 तक आइडल आरपीएम रखना ही रखना है। उससे कम इंजन आइडल आरपीएम रखोगे तो इंजन ऑयल का प्रेशर ड्रॉप होगा, सिर्फ टर्बो ही नहीं इंजन भी आपका खराब हो जाएगा। तो आई होप कि वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी गाइस। अगर इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करके हाइप करना मत भूलना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।